दोस्तों ये वर्कर कार के ऊपर जो सीट है उसकी रसीद काट रहा था। अचानक सीट वर्कर के ऊपर गिर जाती है और वर्कर की वहीं पर मौत हो जाती है। इस वर्कर को देखो, ये वर्कर अपने गर्लफ्रेंड के साथ वीडियो कॉल पर बात कर रहा था और टावर खड़ा कर रहा था। अचानक इस वर्कर के साथ जो हुआ वह देखकर आपका होश उड़ जाएंगे। वह देखने से पहले हमारे वीडियोस को लाइक और इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना। वर्कर के ऊपर टावर गिर के वर्कर की मौत हो जाती है। तो दोस्तों आप भी इस तरीके का काम करते हो तो कमेंट में जरूर बताना।